उसका किया है एंड 50 रुपीज़ जमा किया है, 210 बाकी है। सो मंडे को वो कह रहे हैं कि वो देंगे, तो मंडे को आपको अपडेट मिलेगा वीडियो। आप मंडे का मेड फर्मा फॉर न्यू ग्लास measurement with this firma made by me custom, so we can drill hole on the perfect spot. सेम टू सेम मैं ग्लास बना के लेके आया हूँ। ये 4 mm का है एंड देख सकते हैं ऐसा कुछ मैं होल पहले से ही होल यहाँ पे फिल करके लाया हूँ। एंड ये इसका फर्मा था जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। एंड अगर आप ये ग्लास नहीं यूज़ करना चाहते तो आप ये पॉलीकार्बोनेट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये प्लास्टिक का आता है तो ये गल जाने का चांस रहता है क्योंकि हीट वगैरह होता है पीसी में, तो ये इतना कारगर नहीं है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ये ग्लास ही लगाएं, वही अच्छा रहेगा क्योंकि ये काफ़ी चीप प्राइस में मुझे मिला है, 250 रुपीज़ में ही मिला है। एंड ये ब्लैक कलर था, इसकी वजह से ये ज़्यादा हुआ। एंड अगर आप क्लियर ग्लास लेते तो ये सिर्फ 200 रुपये में ही आ जाता दोस्त। एंड जब भी आप पीसी की क्लीन वगैरह करें तो आप ऐसे बेड पे ही रख के करें। एंड मैंने वहाँ पे टाइल्स पे मैंने फ्लोर पे ग्लास निकालने की कोशिश की थी, टूट गया था। तो आप ऐसे बेड पे ही आप करें ताकि ग्लास टूटे नहीं, वरना नाप गलत होगा तो ये मेजरमेंट गलत होगा तो वाट लग जाएगी। तो ऐसे तो नहीं आ रहा है। सो फाइनली अंडर 300 रुपीज़ में 250 रुपीज़ में, तो काफ़ी अच्छी बात है। देख सकते हैं ग्लास पूरा वापस आ गया है, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका ग्लास टूट जाता है तो आप ऐसे नया बना सकते हैं। तो कोई भी कलर का आप चूज़ कर सकते हैं। ये ब्लैक है, इसकी वजह से ये एक्सपेंसिव था थोड़ा। एंड अगर आप क्लियर ग्लास चूज़ करते हैं तो अंडर 200 रुपीज़ में बन जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया है, काम हो गया। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।